कभी कभी आपने देखा होगा कि हमारे कानों से सीटी या कुछ बजने की आवाज़ आती है। यह समस्या टिनिटस कहलाती है। कई बार ये समस्या खुद ब खुद ठीक हो जाती है, तो कई बार आवाज़ इतनी तेज़ी से आने लगती है कि व्यक्ति को डॉक्टर के पास जाना पड़ता है। आज के वीडियो में इसी टिनिटस के बारे में पूरी जानकारी बताएंगे। तो देखिए, टिनिटस जब आपके कानों में शोर सुनाई देता है या कानों में घंटी बजती है या गिनगिनाने वाली आवाज़ आती है या गड़गड़ाहट होती है, तो उसे ही टिनिटस रोग कहा जाता है। टिनिटस रोग मतलब कान बजने को टिनिटस कहा जाता है। यह एक प्रचलित कान का संक्रमण है। आपको बता दें कि टिनिटस को हिंदी में कर्णनाद भी कहते हैं। कर्णनाद में कानों में घंटियां या भंवरे के गुंजन के समान ध्वनि होती है। चलिए जानते हैं कि कान बजने के कारण क्या है, यानी टिनिटस के कौन कौन से कारण हैं, मतलब कान क्यों बजते हैं। तो पहला है लगातार तेज आवाज़ सुनने के कारण, अंदरूनी कान में हुई क्षति के कारण आवाज़ आने लगती है। फिर अगला, कान में मैल हो जाना, मतलब कान में वैक्स इकट्ठा होना भी इसका एक कारण है। कभी कभी हमारे कानों में अतिरिक्त मात्रा में मोम जम जाता है, जो टिनिटस की समस्या को जन्म दे सकता है। अगला, कान के बीच के हिस्से में होने वाला संक्रमण, मतलब कान में संक्रमण या कान नलिका में रुकावट होना भी कान बजने का कारण हो सकता है। नेक्स्ट, कान के बीच के हिस्से की हड्डी में असामान्य वृद्धि होना, यानी कान की हड्डी का बढ़ना भी इस समस्या के लिए जिम्मेदार हो सकता है। कान में पस बनना, यानी किसी कारण से पस बन रहा है तो भी कान बज सकते हैं। फिर अगला, गंभीर चोट या संक्रमण के कारण कान के पर्दे में छेद हो जाने से भी ऐसा हो जाता है। सर्दी जुकाम का अधिक होना, मतलब सर्दी में फ्लू व साइनस संक्रमण से नाक बंद हो जाने पर कान में दबाव पड़ने के कारण जो टिनिटस है ये हो जाता है या कान बजने लगता है। सिर की चोट अथवा अधिक औषधियाँ लेने से भी ये हो जाता है। अचानक या बहुत ज़ोर से आवाज़ होना, जैसे विस्फोट या गोलियों की आवाज़ होती है, तब भी ये हो सकता है। ट्यूमर, जो कान के अंदर सुनाई देने के लिए जिम्मेदार तंत्रिकाओं को प्रभावित करता है, यानी सिर और गर्दन के ट्यूमर भी कान बजने का कारण हो सकते हैं। उच्च रक्तचाप या रक्तवाहिका विकार में भी कान बज सकते हैं। तनाव या नींद की समस्या में भी कान बजने लगते हैं। फिर चले जानते हैं कि टिनिटस के लक्षण कौन कौन से होते हैं। तो पहला लक्षण है, व्यक्ति को अपने कान या सिर में लगातार शोर महसूस होता है। चुपचाप अकेले में या लेट कर सोने की कोशिश करते समय कान बजता है। दूसरा, कान में गूंज सुनाई देना या फिर कान में सीटी बजना या कान में किट किट की आवाज़ आना, कान में गिनगिनाने वाला शोर होना, कान में इंजन जैसा शोर सुनाई देना, कान में खरखराहट की आवाज़ आना, कान में मच्छर के भिनभिनाने की आवाज़ सुनाई देना या कान में घंटी बजने जैसी आवाज़ आना या फिर कान में किसी भी तरह की आवाज़ आना टिनिटस का लक्षण होता है। चले जानते हैं कि टिनिटस से बचाव क्या है। तो पहला है, तेज हवा वाले वातावरण में नहीं चलना चाहिए। जहाँ पर तेज हवाएं चल रही हों ऐसे वातावरण में नहीं चलना चाहिए। फिर दूसरा, तेज संगीत नहीं सुनना चाहिए। तेज आवाज़ और संगीत के लंबे समय तक संपर्क में रहने से भी टिनिटस हो सकता है, क्योंकि तेज आवाज़ के संपर्क में आने से कान की नसें आसानी से क्षतिग्रस्त हो सकती हैं, जिससे टिनिटस हो सकता है। इसलिए तेज आवाज़ वाले माहौल में जाने से पहले कानों की सुरक्षा का ध्यान देना चाहिए। फिर अगला, इलेक्ट्रॉनिक उपकरणों के अत्यधिक उपयोग से बचना चाहिए। फिर अगला, अत्यधिक धूम्रपान, चाय, कॉफ़ी, शराब,
खट्टा, नमकीन और मसालेदार भोजन से बचना चाहिए। फिर अगला है, नियमित रूप से व्यायाम करना चाहिए और अपने हृदय प्रणाली के स्वास्थ्य पर नजर रखना चाहिए। स्वस्थ रक्त वाहिकाएं टिनिटस की संभावना को कम कर सकती हैं, क्योंकि टिनिटस का रक्त वाहिकाओं से गहरा संबंध है। तो फिट रहने के लिए एक्सरसाइज करें। टिनिटस वाले मरीजों को अपने भोजन में नमक की मात्रा को सीमित करना चाहिए। संतुलित भोजन खाना चाहिए, जिसमें फल, सब्जियां और सलाद का प्रयोग करना चाहिए। पर्याप्त नींद लेने की आदत डालें, यानी नींद पर्याप्त लेनी चाहिए। फिर अगला, तनाव नहीं लेना चाहिए। तनाव दूर करने के तरीके और विश्राम की नई तकनीकों को सीखना चाहिए। फिर अंतिम है, अधिक दिनों तक सर्दी जुकाम से बचना चाहिए। चलिए जानते हैं कि टिनिटस का उपचार क्या है। तो नियमित रूप से एक्सरसाइज करना चाहिए, यानी कि रोजाना एक्सरसाइज करने से भी कानों से आने वाली इस आवाज़ को दूर किया जा सकता है। हालांकि एक्सरसाइज कौन सी करनी है, इसके लिए व्यक्ति को किसी एक्सपर्ट से सलाह लेनी चाहिए। लेकिन बता दें कि नियमित रूप से एक्सरसाइज करने से न केवल दिमाग की कार्य क्षमता मजबूत होती है, बल्कि आपकी रक्त वाहिकाएं भी तंदुरुस्त हो जाती हैं, तंदुरुस्त बनती हैं। फिर दूसरा है तुलसी का उपयोग। बता दें कि तुलसी का उपयोग कान से आने वाली आवाज़ को दूर करने में उपयोगी है। ऐसे में व्यक्ति तुलसी की चाय के सेवन से कान की समस्या को दूर कर सकता है। इसके अलावा तुलसी और शहद के सेवन से भी कान की समस्या दूर होती है। चाहें तो नियमित रूप से तुलसी की कुछ पत्तियों को अच्छे से धोकर सुबह सुबह चबा सकते हैं। फिर अगला है अदरक का उपयोग। अदरक के अंदर कई एंटीबैक्टीरियल और एंटी फंगल गुण पाए जाते हैं, जो न केवल शरीर की कई समस्याओं को दूर करने में उपयोगी हैं, बल्कि कान की कई समस्याओं को दूर करने में भी सहायक होते हैं। ऐसे में व्यक्ति अदरक की चाय का सेवन करने से कान से आने वाली आवाज़ को दूर कर सकता है। इसके अलावा व्यक्ति शहद और अदरक के रस का सेवन करने से भी सीटी की समस्या से निजात पा सकता है। फिर अगला है घृतपना। प्रतिदिन 1 से 2 चम्मच की खुराक में गाय के घी का सेवन वात को शांत करता है और तंत्रिकाओं की ताकत में सुधार करता है। और आयुर्वेद के अनुसार वात के कारण ही कान में घंटी बजती है। इसके अलावा आपको बता दें, अगर कान में आवाज़ आती है या किसी भी तरह की समस्या है, तो सारीवाद वटी, चंद्र प्रभा वटी और शिलाजीत रसायन का प्रयोग आप कर सकते हैं, जिससे टिनिटस की समस्या दूर हो सकती है। चलिए आपको बताते हैं कि टिनिटस के प्रकार क्या हैं। तो टिनिटस मुख्य रूप से 2 प्रकार का होता है, सब्जेक्टिव टिनिटस और ऑब्जेक्टिव टिनिटस। सब्जेक्टिव टिनिटस क्या है? तो वह टिनिटस है जिसे आप सुन सकते हैं। यह टिनिटस का सबसे सामान्य प्रकार है। यह आपको सुनाई देने के लिए जिम्मेदार नसों व ध्वनि को समझने वाले मस्तिष्क के भाग में हुई समस्याओं की वजह से होता है। जबकि ऑब्जेक्टिव टिनिटस वह टिनिटस है जिसे डॉक्टर आपके कुछ परीक्षणों के आधार पर जान पाते हैं। दुर्लभ प्रकार का यह टिनिटस रक्तवाहिका व मध्य कान की हड्डी में उत्पन्न हुई समस्याओं के कारण होता है। तो आज के अंक में मैंने आप सभी लोगों को टिनिटस के बारे में संपूर्ण जानकारी बताई। आशा है आपको अच्छे से समझ में आ गई होगी। समझ में आ गई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। धन्यवाद।